अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सियालकोट गोट फार्म। ये देखो माशाल्लाह बकरा। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको पता चल सके वीडियो का। देखो माशाल्लाह बकरे चारा खा रहे हैं। ये देखो माशाल्लाह खा रहे हैं चारा। इसके अंदर वंडा मिक्स किया हुआ है। चने वाली दाल ते चने दे छिलका मिक्स किया हुआ है, खा रहे हैं अभी। ये देखो हमारा कुद्दू बकरा, प्यारा सा बकरा, नन्हा सा बकरा। ये देखो जी हमारा बकरा। ये देखो हमारा बकरा। ये देखो स्पेशल बकरा सियालकोट, माशाल्लाह सोना बकरा है हमारा बबलू बकरा। ये हमारा बब्बर शेर बकरा। बकरे लाड़ो है। ये देखो हमारा बबलू, हमारा बब्बर शेर। आपको कौन सा बकरा पसंद आया हुआ है? ओय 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 ओय। ये देखो माशाल्लाह खा रहे हैं खुश हो गए। क्या एक ही खा रहे हैं भाई? भाजी खांदे ने पे चनिया दी दाल ते चनिया दी छिल्लड़। अच्छा जी। कड़ा मिक्स विच। अच्छा जी। तूड़ी खांदे ने। अच्छा जी, खुश हो के खांदे ने। हाँ जी, वेख लो। तो और की पांदे हो इन्हां नूं? इन्हां नूं फल पाई दी जी, इन्हां नूं पालन वास्ते। अच्छा जी। मोटा करन वास्ते इंशाल्लाह ताला अगू ईद आ रही है। अच्छा जी। ते इन्हां दी पूरी खिदमत करने हैं। अच्छा जी। ये बकरा किन्ने का लांदा है? केड़ा भाजी नूं ते बोल पई। बकरा माशाल्लाह नस्ल दे पैसे ने 80,000 दा लियांदा है नस्ल है। अच्छा जी। इंशाल्लाह ताला कौन सी नस्ल है? बधेरी है जी। ये कौन सी नस्ल है? भाजी प्योर देसी बकरा है माशाल्लाह सियालकोटी। इंशाल्लाह ताला दी अगू नस्ल बनावांगे, तुहानू दिखावांगे वीडियो ते इंशाल्लाह ताला दोस्तां। अच्छा ते ए माशाल्लाह ले ए बकरे जेहड़े तीन ने असी लियांदे ने 1,45,000 दे। माशाल्लाह तिन्ने देसी ले लेने, तिन्ने वड्डे होने वाले वधन वाले ले लेने। अच्छा जी। हाँ जी। ते किन्ने साल आंदा है? ए ते बब्बर शेर साडा घर दा पालिया होया जानवर। अच्छा जी। बबलू जेहड़ा साडे घर दा पालिया होया सारे खुश होके खांदा है पट्ठे ते चारा पसंदीदा। शारा। जी जी बिल्कुल, ये कोई चीज़ नहीं छाड़दा माशाल्लाह, जेहड़ी चीज़ है पाओ खाड़दा। ते किन्ने दा लिया सी भाई? ए भाएं मामू होरां दे कोल सी बकरा वाला। अच्छा लियांदा मामू अजहर नाम है उन्हां दा। अच्छा जी। बहुत बड्डा उन्हां दा फार्म है। अच्छा ते ए उन्हां दे कोल लियांदा 75,000 रुपये। अच्छा। माशाल्लाह सारेयां नूं तंदरुस्त जानवर माशाल्लाह बकरा सोना है, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह।
अच्छा जी, ये भाई किन्ने के लाए अंदर? ਭਾਵੇਂ ਨਾ 1,70,000 ਦੇ 3 ਬੱਕਰੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। सही है। ਇਤਵਾਰ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਲਿਆਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੇ अच्छा, ਸੋਹਣੇ ਬੱਕਰੇ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਹੀ ਪਲਣ ਵਾਲੇ। केरी मंडी लाए अंदर ने भाई? ਭਾਵੇਂ ਨਾ 50 ਮੰਡੀ ਆ ਇੱਥੇ ਗੁਜਰਾਤ ਉੱਥੋਂ ਲਿਆਂਦੇ ਨੇ। अच्छा सही। तो छोट भाई आंधी कौन सी नस्ल है छोटे बकरे की? ਇਹ ਸਰ ਇਸ ਨਸਲ ਐਸੀ ਹੈ ਕਿ ਮਤਲਬ ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਢੂੰਡੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੇਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਇੰਜ ਦੀ ਨਸਲ ਹੈ। ਇਹ अच्छा ਨਜ਼ਰ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਲੱਗੇ ਬੱਕਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਵਾਸਤੇ ਰੱਖੇ ਨੇ ਆ अच्छा ਬੱਕਰੇ। स्पेशल तावा से हाँ रखे जी, हैं। बिल्कुल। सही है। देखना माशाल्लाह सोहना बकरा है वैसे। आहो प्यारा सा बच्चा है बकरा, प्यारा सा देखो, प्यारा सा बकरा स्पेशल लाया बकरा। इसकी कीमत क्या है? कीमत सैलरी? ਇਹਨੇ ਇਹ ਲਿਆਂਦਾ ਜੇ 42000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਲਿਆਂਦਾ ਸੀ। ਇਹ अच्छा ਬਸ ਸੋਹਣਾ ਸੀ ਤੇ ਤਾਂ ਵਾਸਤੇ ਦੇ ਪੈਸੇ ਭੜੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ अच्छा ਦੇ जी। ਵਿੱਚ। अच्छा जी ਜੀ सही। ਇਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਬੱਕਰਾ ਹੈ, ਲੱਭਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ अच्छा जी, ਐਂਦਾ ਬੱਕਰਾ। सानू पसंद ना लब्बा है। देख रहे हैं दोस्तों तुम बकरे। ठीक है दोस्तों, अगली वीडियो में मुलाकात होगी। माशाल्लाह बकरे बड़े सोहने ने, माशाल्लाह माशाल्लाह खुश होके खा रहे हैं चारा।